जय अटेवा, जय युवा। पुरानी पेंशन हक है हमारा, पुरानी पेंशन बुढ़ापे की लाठी है। पुरानी पेंशन लेकर रहेंगे। जय युवा, जय अटेवा। जय अटेवा जय युवा, जय अटेवा जय युवा, जय अटेवा जय युवा, जय अटेवा जय युवा। जय अटेवा जय युवा, जय अटेवा जय युवा, जय अटेवा जय युवा, जय अटेवा जय युवा। हमने सोच रखा था बगावत ना करेंगे हम, नहीं धरना कोई होगा, आंदोलन ना करेंगे हम। मगर एनपीएस की खामी ने हमें मजबूर कर डाला, उस पे यूपीएस के मेथड ने हमें झकझोर है डाला। समझ में आ गया हमको तो बस ओपीएस लेना है। वनली ओपीएस चाहिए हमका, ओपीएस चाहिए। वनली ओपीएस चाहिए हमका, ओपीएस चाहिए। ओपीएस कहिया देबा आस लगाए हम बाटी। वनली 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 ओपीएस चाहिए हमका, ओपीएस चाहिए। एनपीएस के चक्कर में हमको नहीं पड़ना, यूपीएस के चक्कर में हमको नहीं पड़ना। यूपीएस अच्छा है तो खुद से इसे ले लो, ओपीएस बस ओपीएस, बस ओपीएस दे दो। पेंशन के टेंशन मोदी जी खत्म कर डालो चुटकी में। चंदन भी सोच रहे हैं ये काहे बैठे हो चिंता में। विजय बंधु अशोक सिंह गौरा का भी है यही कहना। वनली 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 ओपीएस चाहिए हमका, ओपीएस चाहिए। वनली ओपीएस चाहिए हमका, ओपीएस चाहिए। ओपीएस कहिया देबा आस लगाए हम बाटी। जय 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 अटेवा जय युवा, जय अटेवा जय युवा, जय अटेवा जय युवा, जय अटेवा जय युवा।